जाऊं किधर, अगर साथ तू है हम सफर, मैं ना ये सोचूं है जाना किधर। फास्ट यहाँ पर आपका वीडियो क्लिप्स और म्यूजिक को ऐड करना है, ठीक है। उसके बाद म्यूजिक का पर बीट मार्क ऐड कर लेना। यहाँ पर बीट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आके आप बीट मार्क ऐड कर सकते हो, ठीक है। बीट मार्क को मैं पहले से ऐड करके रखा हूँ, आप कर लेना क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए, ठीक है। उसके बाद बीट मार्क के हिसाब से वीडियो क्लिप्स को रखना है। यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो क्लिप्स शो नहीं कर रहा है क्योंकि मेरा गैलरी में नहीं है, डिलीट कर चुका हूँ पहले से। आप उसको ध्यान नहीं देना, ठीक है। यहाँ पर बीट मार्क के हिसाब से वीडियो क्लिप्स को रखने के बाद थोड़ा बहुत स्पीड स्लो स्पीड और स्मूथ स्लो भी कर लेना। स्पीड स्लो स्पीड और स्मूथ कर चुका हूँ यहाँ पर पहले से मैं, आप कर लेना। उसके बाद यहाँ पर आपका हिसाब से साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर सर्च करेंगे तो भी मिल जाएगा, नहीं तो आप यूट्यूब से डाउनलोड करके भी यहाँ पर आप साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट। जैसे तो कुछ इस तरह यहाँ पर आप साउंड इफेक्ट ऐड कर लेना, ठीक है। आप किसी भी नॉर्मल म्यूजिक को ऐड करके आप साउंड इफेक्ट ऐड करके क्रिएटिव कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर साउंड इफेक्ट का हिसाब से यहाँ पर मैं एनिमेशन, ट्रांजिशन और वीडियो इफेक्ट्स ऐड करूँगा। यहाँ पर पहले तो मैं फास्ट वीडियो क्लिप को सिलेक्ट करके एनिमेशन का ऊपर क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ पर पहले मैं एक इन एनिमेशन को ऐड करूँगा, ठीक है। 3D फोन, इस एनिमेशन को ऐड करूँगा साउंड इफेक्ट के हिसाब से, ठीक है। देख सकते हो कितना मस्त लग रहा है। ये सब एनिमेशन कैपकट प्रो में मिलेगा। अगर अभी तो डाउनलोड नहीं किया तो कहीं से भी डाउनलोड कर लेना कैपकट प्रो को। उसके बाद उसमें बहुत सारा प्रो फिल्टर्स, प्रो इफेक्ट्स सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। साउंड इफेक्ट के हिसाब से यहाँ पर मैं एक वीडियो इफेक्ट्स को ऐड करूँगा। यहाँ पर ओपनिंग एंड क्लोजिंग में मिल जाएगा। स्क्रॉल करूँगा मैं, नीचे का साइड होगा शायद, आप भी ट्राई करके देख सकते हैं, ठीक है। इस इफेक्ट को ऐड करूँगा। देख सकते हो कितना अच्छा से मैच हो गया ये वाला इफेक्ट्स भी। उसके बाद यहाँ पर मैं और एक वीडियो इफेक्ट्स को ऐड करूँगा। यहाँ पर थोड़ा ग्लिच हो रहा है तो यहाँ पर मैं ग्लिच इफेक्ट को ऐड करूँगा। आपका साउंड का हिसाब से वीडियो इफेक्ट्स को भी ऐड करना है, ठीक है। यहाँ पर रेट्रो में मिल जाएगा, इस इफेक्ट को ऐड करूँगा यहाँ पर मैं। यहाँ पर आप कुछ इस तरह इधर उधर स्लाइड कर सकते हैं, ठीक है। और अच्छा से मैच करके देख कर रखना है पूरा बढ़िया से, जैसे देखने में अच्छा लगेगा। अब थोड़ा कम कर लेता हूँ और थोड़ा कम करूँगा यहाँ पर मैं। यहाँ पर आपका साउंड इफेक्ट के हिसाब से वीडियो इफेक्ट्स को भी रखना है देख के, ठीक है। अच्छा से मैच करके पूरा बढ़िया से। उसके बाद यहाँ पर मैं और एक वीडियो इफेक्ट्स को ऐड करूँगा। यहाँ पर कहीं भी मिल जाएगा, यहाँ पर प्रो में मिल जाएगा। इस इफेक्ट को ऐड करूँगा यहाँ पर मैं। यहाँ पर देख तो उसके बाद यहाँ पर मैं और एक वीडियो इफेक्ट्स को ऐड करूँगा। यहाँ पर ओपनिंग एंड क्लोजिंग में मिल जाएगा, ठीक है। थोड़ा स्क्रॉल करना, इस इफेक्ट को ऐड करूँगा यहाँ पर मैं। यहाँ पर आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। कुछ इस तरह स्लाइड करके इधर उधर, आपको जितना चाहिए देख के करना है, ठीक है, पूरा अच्छा से। उसके बाद यहाँ पर मैं और एक इफेक्ट्स को ऐड करूँगा। यहाँ पर ओपनिंग एंड क्लोजिंग में ही मिल जाएगा, ठीक है, इस इफेक्ट को। पूरा अच्छा से ध्यान से करना है साउंड इफेक्ट के हिसाब से। उसके बाद यहाँ पर मैं इफेक्ट्स ऐड नहीं करूँगा, एक एनिमेशन ऐड करूँगा। यहाँ पर मिल जाएगा जूम 1, इस इफेक्ट को ऐड करूँगा यहाँ पर मैं। उसके बाद यहाँ पर एक आउट एनिमेशन भी ऐड कर लेता हूँ, फेड आउट, यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। अगर इस म्यूजिक के साथ एडिटिंग करना चाहते हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम में जाके वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद लास्ट वीडियो क्लिप का ऊपर यहाँ पर एक ग्लिच इफेक्ट को ऐड करूँगा। यहाँ पर रेट्रो में मिल जाएगा इस इफेक्ट को। यहाँ पर साउंड इफेक्ट के हिसाब से थोड़ा कम करूँगा मैं, इतना तो बस। उसके बाद लास्ट में एक एनिमेशन को ऐड करूँगा यहाँ पर, आउट एनिमेशन, क्रॉस क्लोज, इस इफेक्ट को। कितना अच्छा से मैच हो गया देख सकते हैं। आप भी कुछ इस तरह साउंड इफेक्ट के हिसाब से वीडियो इफेक्ट, ट्रांजिशन और एनिमेशन को ऐड कर लेना, ठीक है। पूरा अच्छा से मैच करके करना है बीट मार्क के हिसाब से। देख सकते हो कितना अच्छा से मैच हो गया यहाँ पर। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। उसके बाद वीडियो को थोड़ा बहुत कलर ग्रेडिंग करना है, ठीक है। अगर कलर ग्रेडिंग करना नहीं आता तो ऊपर आई बटन में मेरा वीडियो मिल जाएगा, नहीं तो लास्ट में मिल जाएगा, आप देख के कलर ग्रेडिंग सीख सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पर मैं थोड़ा बहुत कलर ग्रेडिंग कर लेता हूँ। यहाँ पर एडजस्ट का ऊपर क्लिक करूँगा, उसके बाद ग्राफ्स में जाके मैं थोड़ा बहुत कलर ग्रेडिंग कर लेता हूँ। यहाँ पर पहले व्हाइट कलर को सिलेक्ट करके 2 पॉइंट ऐड करना, ठीक है। उसके बाद रेड कलर को सिलेक्ट करके यहाँ पर भी 2 पॉइंट ऐड करना। उसके बाद इस पॉइंट को ऊपर का साइड लेके जाएंगे कुछ इस तरह करके। उसके बाद इस पॉइंट को नीचे का साइड लेके आएंगे, ठीक है, इतना तक बस। उसके बाद ग्रीन कलर को सिलेक्ट करना, यहाँ पर भी यहाँ पर 1 पॉइंट ऐड करके थोड़ा नीचे का साइड लेके आना, ठीक है, इतना तक। उसके बाद ब्लू कलर को सिलेक्ट करके 2 पॉइंट ऐड करना, इस पॉइंट को नीचे का साइड लेके आएंगे इतना तक। ऑरेंज टोन करना है, ठीक है, इस पॉइंट को थोड़ा ऊपर, बस थोड़ा बहुत। इतना करने के बाद यहाँ पर डन। इस लेयर को इंक्रीज कर देना वीडियो का लास्ट तक पूरा। आपका हिसाब से भी कलर ग्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है, मेरे हिसाब से मैं कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं एक फिल्टर्स को अप्लाई करूँगा, यहाँ पर मूवीज़ में मिल जाएगा, ठीक है। इस फिल्टर को अप्लाई करूँगा मैं। उसके बाद यहाँ पर आपका हिसाब से इंटेंसिटी को देख कर रखना है। यहाँ पर मैं इतना तो रखूँगा। उसके बाद इस लेयर को इंक्रीज कर दूँगा वीडियो का लास्ट तक पूरा। अभी देख सकते हैं कितना मस्त लग रहा है। उसके बाद ग्लोइंग इफेक्ट्स अप्लाई करना चाहता हूँ तो यहाँ पर आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर लाइट इफेक्ट में मिल जाएगा ड्रीमी ग्लो, इस इफेक्ट को अप्लाई करूँगा मैं। ग्लोइंग इफेक्ट्स को अप्लाई करने के बाद थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना आपका हिसाब से। ग्लोइंग इफेक्ट्स को अप्लाई करने के बाद कितना मस्त लग रहा है। इतना करने के बाद यहाँ पर रील्स वीडियो कंप्लीटेड है, ठीक है। आप यहाँ पर आपका हिसाब से साइज को सिलेक्ट कर सकते हैं रेशियो में जाकर। वीडियो को एडिटिंग करने के बाद सेव कर देना, यहाँ पर एक्सपोर्ट का ऊपर क्लिक करके, ठीक है।